हेलो दोस्तों, देखो सीखो विद विके सिंह में आप सभी लोगों का स्वागत है। तो आपके स्क्रीन पे दिख रहा है लुप्त संख्या का लुप्त पद। आपको बताना है कि यहाँ पर जो है वहां पर क्या भराएगा। ऑप्शंस आपके दिए हुए हैं एबीसीडी में से। बताइए कि इसमें से कौन सा आंसर होगा। यूपी ट्रिपल एससी का एग्जाम हो, पुलिस का एग्जाम हो, लेखपाल, रेलवे, एसएससी, सब में ये क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। तो इसमें क्या होता है, प्रैक्टिस की बात होती है। अधिक से अधिक आप प्रैक्टिस करेंगे तो ये सब चीजें आपको समझ में आने लगेगा कि क्या क्या है और कौन सा सीरीज यहाँ पे चल रहा है। ठीक है, तो जिन लोगों को आंसर आ रहा है 5 सेकंड में आंसर दीजिए, फिर मैं आपको बताऊंगा कि यहाँ पर क्या फिल होगा और एबीसीडी में से इसका आंसर क्या होगा। ठीक है, तो आशा करते हैं कि आपने कमेंट बॉक्स में आंसर कर दिया होगा। तो चलिए बताते हैं आपको कि इसका आंसर क्या होगा। तो देखिए ये वही क्वेश्चन है। बेसिकली देखिए इसमें किया क्या है, अगर आप सामने सामने वाले को देखेंगे तो इन दोनों का गुणा करके देखते हैं तो यहाँ हो जाएगा 4 दूना के 8, यानी हमको मिला पहले वाले में 8। ठीक है, और इसमें 3 दूना के 6, तो अड़छंग 48 हो जा रहा है यहाँ पर। ठीक है, बीच में दिया है 48, यानी कि इन दोनों का गुणा किया है, फिर उसके बाद इन दोनों का गुणा किया है, फिर दोनों का गुणा आपस में कर दिया है। ठीक है, या फिर आप लगातार भी इसमें गुणा करेंगे तभी भी आपको वही आएगा, यानी कि सबका इसमें मल्टीप्लाई हुआ है। ठीक है, तो यहाँ पर 48 मिल गया। नेक्स्ट में भी अगर वही मिलता है तो आगे भी हमको सही वो सीरीज मिल जाएगा। ठीक है, तो नेक्स्ट में भी वही है। अगर आप देखें तो 4 दूना के 8 और 8 दूना के 16, अठसंग 48, तो यहाँ आ जाएगा 48 और इंटू 8 करेंगे। ठीक है, इसको यहाँ पर लिख देते 48 इंटू 8 आप करेंगे, 8 8 64 को 4 हो जाएगा आपका, 6 हो जाएगा यहाँ पर, और 8 चौका 32, 32 और 6 आपका हो जाएगा 38। तो यहाँ पे जी हाँ यही आ रहा है 384, बीच में आपका 384 दिया हुआ है। यानी कि सिंपल सी बात है, आपको इसमें इसका और इसमें इसका आपका गुणा करना है। सीधे आप गुणा कर दीजिए सबका, तो आपका आंसर आ जाएगा। यहाँ पे अगर आप 3 दूना के 6 हो जाएगा और वही आपका 48 ही आंसर आएगा। अगर आप देखें तो देखिए 4 दूना के 8 हो जाएगा और गुणा के 3 दूना के 6 हो जाएगा। वैसे आप गुणा कीजिए या आप लगातार ऐसे गुणा करेंगे तो इसका जो आंसर आएगा, इसमें जब सीधा मल्टीप्लाई किया हुआ है, इसका आंसर डी आएगा। जिन लोगों ने कमेंट बॉक्स में डी आंसर किया था 48, वो बिल्कुल सही है, इसका आंसर डी होगा। ठीक है, इसमें सिंपल सा क्या किया था, सबका इसमें मल्टीप्लाई कर दिया था। ठीक है, तो देखिए दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट सा क्वेश्चन था, कई बार एग्जाम में पूछा जा चुका है। इसका मैंने आपको आंसर बताया, इसका आंसर डी होगा। जिन लोगों ने डी आंसर किया था वो बिल्कुल सही है, और कमेंट बॉक्स में जरूर से जरूर बताएं कि किसका आंसर क्या था। ठीक है, आप लोगों ने क्या क्या आंसर दिया था कमेंट बॉक्स में हमें जरूर से जरूर बताएं। साथ ही साथ इस वीडियो को लाइक कर दें, और ऐसे ही वीडियोस को पाने के लिए नीचे रेड कलर का बटन है सब्सक्राइब, और बगल में एक बेल आइकन है, दोनों को प्रेस जरूर से जरूर कर लें, जिससे आने वाले वीडियोस अपडेट के बारे में आपको पता चलते रहे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद।